हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल हाउ टू लर्न। आई एम श्रुधा। मेरे इस चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक नया टॉपिक जिसका नाम है फोनिक साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट। आज हम सीखेंगे फोनिक साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट का उपयोग एवं महत्व क्या है। ये जानने के लिए आपको वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। मैंने आप लोगों को अपनी पिछली वीडियो में अल्फ़ाबेट व उसका सही उच्चारण करना बताया था। अल्फ़ाबेट के नॉलेज के साथ ही हमें प्रत्येक लेटर्स के फोनिक साउंड्स का नॉलेज होना भी ज़रूरी है। फोनिक साउंड्स के माध्यम से हम इंग्लिश वर्ड्स की रचना तथा उच्चारण कर सकते हैं। इंग्लिश अल्फ़ाबेट के लेटर्स से हिंदी अक्षर बनते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। यह है फोनिक साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट। हिंदी में इसे ध्वन्यात्मक वर्णमाला की आवाज़ या वर्ण ध्वनि भी कह सकते हैं। इन लेटर्स के फोनिक साउंड्स को मैं दो तरीके से आप लोग को बताऊंगी। इन दोनों तरीकों में इन लेटर्स के साउंड आएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। पहला तरीका ए वी ब सी क डी ड ई ए एफ फ जी ग एच ह आई ई जे ज के क एल ल एम म एन न ओ पी प क्यू क्व आर र एस स टी ट यू अ वी व डब्ल्यू व एक्स वाई या जेड ज। ये हुआ पहला तरीका। अब दूसरा तरीका तो स्टार्ट करते हैं। ए फॉर एप्पल ए बी फॉर बॉल ब सी फॉर कैट क डी फॉर डॉग ड ई फॉर एलिफेंट ए ई फॉर ईल ई एफ फॉर फिश फ जी फॉर गन ग जी फॉर जायंट ज एच फॉर hen ह आई फॉर इंक पॉट ई आई फॉर आइसक्रीम आई जे फॉर जग ज के फॉर काइट क एल फॉर लायन ल एम फॉर मंकी म एन फॉर नेक्स्ट न O for orange, O for owl, P for parrot, p, Q for queen, qu, R for rose, r, S for ship, s, T for tiger, t, U for umbrella, a U for unit, U, V for van, w, W for watch, w, X for Xmas, X for xylophone, j, Y for yarn, ya, Z for zebra, j। तो इस प्रकार इन लेटर के साउंड्स को हम सीख सकते हैं। तो आपको यह वीडियो कैसी लगी? यदि अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना या सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।